थेरेपी जो भी आप किए हैं उससे इतना रिलैक्स हुआ है, मेरा शरीर एकदम हल्का हो गया है एकदम मतलब कि अब जैसे कोई शरीर को आते ही लग रहा है रोज करवाएंगे तो भी सही रहेगा। सिटी जंक्शन ठीक हो, सीधा हो। पास में लंबा सांस खींचो, छोड़ो, फिर से गर्दन के पीछे रखो। रिलैक्स, लंबा सांस छोड़ो, और थोड़ा किनारे, लंबा सांस छोड़ो, लंबा सांस खींचना, छोड़ना, लंबा सांस छोड़ना, लास्ट थोड़ा सा और कस के पकड़े रहना, ठीक है। लंबा सांस खींचो, छोड़ना, ठीक है, ठीक है। रिलैक्स, इधर से रिलैक्स, लंबा सांस, वही रहना, पीछे मत आना, नजदीक आए। ठीक हो, जैसे हम गाड़ी से गिर गए थे, मतलब कि आगे कार चले लड़के गिर गए हम, तो मेरे पेट में बोला जैसे नस उस खिंचा गया था, तो हम उठ रहे थे ना, जैसे लगा था बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, चुभने वाला पेन हो रहा था। तो हम समझ नहीं आया क्या करें, फिर हम तो रोज आते ही करवाने, बताए आपको कराने के। उस टाइम जैसे मैं शरीर इतना भारी लग रहा था ना कि जैसे लग रहा था कि कुछ लेके चल रहे हैं पीठ पे, लेकिन आपके थेरेपी जो भी आप किए हैं उससे इतना रिलैक्स हुआ है, मेरा शरीर एकदम हल्का हो गया है एकदम। ये पहले एडजस्टमेंट कराए थे? नहीं कराए थे, ये पहला सिटिंग आपका। अब आते ही लग रहा है रोज करवाएंगे तो भी सही रहेगा।